शुरुआत और मेहनत चाहे जैसी भी हो, रिज़ल्ट सबको बड़ा चाहिए होता है और शायद हम उम्मीद भी कुछ ज़्यादा ही कर लेते हैं अपना मेहनत ना करने के बाद भी। गिरकर चढ़ना, चढ़कर गिरना ना करता है, आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। सारी नेगेटिविटी को पीछे छोड़कर एक बार और कोशिश करते हैं। हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून एंड वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। अभी ऐसे ये जो इंट्रो का सेशन है ना, वो मैं सुबह सुबह ही रिकॉर्ड कर लेती हूँ, पर जानकर थोड़ा सा अलग लगेगा आप लोगों को कि मैं कल पूरे दिन कैमरा फेस नहीं कर पा रही थी और आज अभी जब मैंने चीज़ें बोलना शुरू किया तब आप लोग देखोगे कि थोड़ा लड़खड़ा थोड़ा सा लड़खड़ा रही थी और ये चीज़ें शायद कॉमन है और शायद इसलिए कई बार जब लोग हारते हैं तो दिल से लगा लेते हैं कि अब मैं हार चुका हूँ या फिर चुकी हूँ, फिर वो किसी को फेस नहीं कर पाते। मुझे भी सेम चीज़ें लग रही थी और जनरली अगर कुछ और बात बताऊँ तो कल आया मॉडल आंसर, मैंने क्वेश्चन मिलाए और उसके बाद से तो मैं जितनी डिस्टर्ब थी उसके बाद में और ज़्यादा मेरे साथ चीज़ें ख़राब हुई। मतलब एक जो होता है ना बैलेंस करना, कल शायद वो दूसरा दिन था कल, जब मैं किसी चीज़ को लेके मतलब होता है ना करियर के थॉट्स को लेकर मैं इतना अपसेट थी। वैसे तो कहा जाता है जनरली कि हमारे जीवन का कोई भी एक असफलता हमारे जीवन का पूरा सफ़र तय नहीं करता, लेकिन शायद सच कहूँ तो कोई भी फेलियर आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं रहने देता जिस कॉन्फिडेंस से आप चीज़ों को करना शुरू करते हैं। आपको वो चीज़ें मतलब एक होता है ना इंसान का सोचना, फिर इंसान का करना, फिर इंसान का किया हुआ और उसके बाद एंड में आता है रिज़ल्ट। और मानती हूँ मेरे फेल होने का कारण है कि मैं उतनी ईमानदारी से चीज़ें नहीं कर रही थी, क्योंकि अगर जब इंसान ईमानदारी से चीज़ों को करता है तो वो फेल नहीं होता, इस चीज़ को मैं मानती हूँ। और जनरली अगर आप कभी फेल होते हैं किसी भी फील्ड में तो आप अपना जो फेलियर का रीज़न होता है वो किसी को नहीं दे सकते कि मैं इसकी वजह से फेल हुआ या हुई। उस टाइम पे सिर्फ एक चीज़ें आती हैं कि मेरी गलती थी और इस वजह से मैं फेल हुई। तो मेरा तो पूरा जितना भी मनोबल था, जितनी इच्छाएं थी, वो सब एक झटके में ख़त्म हो गई। और 22 तारीख और 23 तारीख 2 दिन मुझे ऐसा लगा कि मुझे तैयारी छोड़ देनी चाहिए। फिर 23 को पूरा दिन बीतने के बाद मैं फ़ोन चलाई, जितना जितना हो पाया मैंने पूरे दिन मोबाइल यूज़ किया, जितना ज़्यादा हो सकता था पूरे दिन। मतलब समझ रहे हो, जहाँ इंसान 1 2 3 4 घंटे यूज़ कर लेता है, 5 घंटे, तो ऐसे अजीब लगने लगता है। पूरे दिन जितने बार मुझे टाइम मिला मैं चुपचाप फ़ोन यूज़ कर रही थी। और सडनली मुझे 7 8 बजे अपने आप में गिल्ट होने लग गया कि लापरवाही तो मेरी ही थी। और लापरवाही पूरी पूरी थी, मतलब अगर जो मैंने तुक्का लगाया क्वेश्चन, तुक्का क्या सिली मिस्टेक जिन क्वेश्चंस पर मैंने किए, अगर वो नहीं होता तो आज मैं कट ऑफ क्लियर कर गई होती। ये सबसे मतलब होता है ना, हर एक इंसान को पता होता है कि उसकी गलती कहाँ पर थी और वो कहाँ पर गलत है। तो इस बात को क्वेश्चन आंसर ऐसे चेक करने के बाद मुझे लग रहा था, मॉडल आंसर के बाद, पर मुझे एक चीज़ रियलाइज़ हुआ। और ये चीज़ मुझसे पहले आप में से कितने सारे लोग फील कर चुके होंगे, जो लोग एग्ज़ाम देते हो और जिनका रिज़ल्ट नेगेटिव आया होगा। जस्ट बिकॉज़ मैं अकेली एग्ज़ाम देने वाली नहीं हूँ, तो ये सारी चीज़ें कितने लोग फेस कर चुके होंगे। सेम दुःख
सेम दवाई, लेकिन सबको दर्द अलग-अलग होता है। कई बार एक ही बीमारी के अलग-अलग दर्द महसूस होता है इंसान को। रहेगा एक नॉर्मल चीज़, मतलब एक रिज़ल्ट में कितने, मतलब एक एग्ज़ाम में कितने एस्पिरेंट फ़ेल होते हैं, लेकिन हर किसी के दर्द का लेवल बहुत अलग-अलग होता है। कोई सुसाइड कर लेता है, कोई गिव अप कर देता है, किसी का लास्ट अटेम्प्ट होता है, किसी का फर्स्ट एक्सपीरियंस होता है। मतलब हर एक इंसान अपने-अपने हिसाब से अलग-अलग जगह से, अलग-अलग तरीके से उस दर्द को महसूस कर रहा होता है। तो मैं बता रही थी कि मैं पूरी नेगेटिव हो चुकी थी, डिमोटिवेट, मतलब ऐसा था कि छोड़ देना बेहतर है, अब नहीं हो पाएगा। पर लगा कि वैसे भी लोगों ने एक मज़ाक का मुद्दा बना रखा है कि इतना पढ़ाया जा रहा है अपनी बेटियों को, स्पेशली घर पर बेटियों के नाम पे ना एक टैग लगा हुआ कि पढ़ा रहे हैं, क्या ढूँढ रहे हैं, हर दिन रिश्ता आ रहा है। हर दिन मतलब कई बार तो एक जगह से 2-3 बार अप्रोच किया जा रहा है। मतलब अलग-अलग साइड से अलग-अलग चीज़ें हैं। लेकिन एक होता है ना इंसान के मन में कि उसको क्या करना है, उस चीज़ से वो एकदम कन्फर्म हो जाए, तो उसको बाहर की चीज़ों से कोई लेना-देना नहीं होता है। तो मैं 2 चीज़ों के लिए एकदम फिक्स हूँ कि मुझे मेरे लाइफ़ में क्या चाहिए और मुझे मेरे शादी को लेकर क्या डिसीज़न लेना है। इन दोनों चीज़ों को लेकर ना मैं एकदम डैम श्योर हूँ। इसमें मुझे किसी का हस्तक्षेप चाहिए ही नहीं। यहाँ तक कि घर वाले भी कह दिए कि अब ये मेरी बदतमीज़ी नहीं है। मैं बस बताना चाहती हूँ कि अगर घर वाले भी इस फैसले को लेकर ये कहते कि ये सही नहीं है, ये सही है, तुमको शादी कर लेना चाहिए, तुमको शादी नहीं करना चाहिए, तो इस टाइम पे विवाद हो जाएगा। क्योंकि मैं कुछ चीज़ों को लेकर ना बहुत वेल सेटल्ड प्लानिंग करके बैठती हूँ कि मुझे ये चीज़ें ही करनी है। और फिर मतलब ये हो गया था कि प्रिपरेशन छोड़ते हैं, अब नहीं हो पाएगा। फिर लगा कि नहीं, अगर इतने छोटे से हार से मैं हार मान के कोई गलत कदम उठा लेती हूँ, भले मैं आत्महत्या नहीं करती हूँ, पर अगर मैं सारी चीज़ों को छोड़ के शादी करती हूँ, तो कहीं न कहीं वो मेरे सपनों के लिए ही एक आत्महत्या है। और आत्महत्या का मतलब ये नहीं कि आप सूली पर चढ़ गए, फांसी लटका लिया, जहर खा लिया, नस काट लिया, कहीं से कूद के मर गए। नहीं, वो केवल एक शरीर की हत्या होती है। पर कई बार ना मौत, आपका फीलिंगलेस हो जाना भी मौत के बराबर है। तो 22 के बाद से मुझे रोना आ रहा है, अच्छा फ़ील नहीं हो रहा है, चीज़ों को फ़ेस कर पाने में दिक्कत हो रहा है। और पिछली बार ना मैं नहीं पढ़ी थी और नहीं हो पाया, मुझे आइडिया नहीं था, इसलिए दुःख हो रहा था। पर इस बार मुझे दुःख सबसे बड़ा किस चीज़ का हो रहा है मैं बताती हूँ। जो चीज़ें मुझे आ रही थी, वो केवल और केवल लैक ऑफ रिविज़न ख़त्म हुआ। सिली मिस्टेक की वज़ह से बर्बाद हुआ। और अगर ये जो अभी गलती हुआ, वो नहीं हुआ होता, तो आज चीज़ें कुछ और होती। प्री का रोना छोड़ के मेंस की प्रिपरेशन हो रही होती। अब ऐसे होता है ना एक बार कि आप, मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कैटेगरी वाइज़, पर मैं एक चीज़ बताना चाहती हूँ। कैटेगरी वाइज़ एक चीज़ है कि आप जनरल कैटेगरी से ज़्यादा गलती करते हैं, तो आप भूल जाइए कि आप कहीं ऊपर जा सकते हैं। पर कई बार कैटेगरी वाइज़ अगर सिलेक्शन देखा जाए, तो इधर जिन क्षेत्र में आरक्षण दिया गया है, वो उनका भी एक अलग ही संघर्ष है। मैं ये नहीं कह रही कि उनको मेहनत नहीं करना पड़ता है, पर कई बार उनका अगर कुछ मिस्टेक ज़्यादा भी हो जाता है, तो भी वो अपने आप को कट ऑफ तक लेकर पहुँच जाते हैं। चीज़ें सबकी अपनी-अपनी जगह पे है, सबका जर्नी अलग है, सबके संघर्ष अलग है, सबके दुःख अलग है, दर्द अलग है और सबकी दवाई अलग है।
पर दवाई का मुद्दा एक ही है कि सिलेक्शन, जब तक इंसान सेलेक्ट नहीं होता तब तक जीवन का दुख होते रहेगा। मैं अपने मुंह से अपनी मम्मी के पास तो नहीं बोल पाई, पर कैमरे में मैंने, या फिर मेरे दिमाग में उस दिन पूरा यही चल रहा था कि छोड़ छाड़ के शादी ब्याह करते हैं, कम से कम जिंदगी इस तरीके से रहेगा तो नहीं। फिर रियलाइज हुआ कि कई बार कई बार इंसान हार जाता है। 1000 बार भी हार होता है लोगों का, 100 बार, 50 बार, जितना भी ऐसे सेलेक्टेड लिस्ट देखोगे आप जिनके जीवन में आज के टाइम पे नाम है, और अगर उनका पास्ट इतिहास खोलकर देखा जाए तो कई सारी चीज़ें मिलेंगी। और एक हार कभी भी अगर इंसान को तोड़ सकता है तो उस हार को उस दर्द की दवाई बनाकर उपयोग करना उस इंसान के ऊपर डिपेंड करता है जो उस तैयारी में लगा हुआ है। अब देखो, मैं एग्ज़ाम देकर आई, मेरा एग्ज़ाम हुआ, मुझसे बस इतना ही पूछा गया एग्ज़ाम कैसा था। मैंने कहा अच्छा नहीं था। और मतलब दो चीज़ें फील हुई कि क्या पढ़ रहे थे और क्या पढ़ते हो, बस दो बातें हुई। तो ये बात कोई और नहीं समझ सकता कि आपने क्या किया है और कितना किया है और कैसे किया है। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि कई बार बहुत गंदा थॉट आता है, बहुत गंदी चीज़ें होती है अपने साथ। अब इससे ज़्यादा गंदा तो नहीं हो सकता ना कि इस चीज़ को छोड़ दूँ। आज तक मैं मतलब काफ़ी टाइम हो गया, मुझे कोई कन्विंस नहीं कर पाया कि तेरे को शादी करना चाहिए, तू ज़बरदस्ती मतलब खुशी खुशी, किसी ने मुझसे ये नहीं करवा पाया कि मैं खुशी से ये कहूँ कि हाँ मुझे शादी करनी है। कभी नहीं। ये 24 साल का सफ़र रहा, मतलब 23 साल बीता मेरा, किसी के मुंह से ये नहीं था। और मतलब एक झटके में मैंने अपना पूरा जो सोचा समझा या फिर जो प्लान बनाया है वो मैं ख़त्म करने को तैयार हो गई थी। और मैं उसके दूसरे पल सोच रही थी कि अगर मैं ऐसा कर लेती हूँ तो जो लोगों के पास है, नो डाउट मुझे गहने मिल जाएंगे, नो डाउट मुझे अच्छी साड़ियाँ मिल जाएंगी, एक नॉर्मल लाइफ से थोड़ा सा बेटर लाइफ मिल जाएगा, घुमाने फिराने के लिए पति मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा। लेकिन क्या मुझे बस इतना ही चाहिए मेरी ज़िंदगी से? ये मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग और नॉन एक्सेप्टेबल मोमेंट था, जिसको मैं अपने लाइफ में एक्सेप्ट नहीं कर सकती कि अगर आपके जीवन में किसी का आना केवल आपको महंगे चीज़ों को देना है, दैट मीन्स कि अगर आपकी शादी कहीं हो रही है तो वो आपको सारी चीज़ें दे रहा है, वही आपकी ज़िंदगी है। तो ये मेरे लिए बहुत गलत चीज़ है। मैं अपने लाइफ में भले ही अपने कमाई से 10 रुपए की चीज़ यूज़ करूँ, वो मेरे लिए बहुत ईमानदारी से और बहुत प्राउड मोमेंट होगा, उसके बजाय जहाँ पे मुझे बड़े-बड़े गहने, महँगे गिफ्ट, साड़ियाँ या फिर कुछ और मिले जो मुझे किसी और का दिया हुआ। नो डाउट वो मेरे हस्बैंड ही हों, लेकिन मुझे नहीं चाहिए। आप अगर काबिल हो और फिर वो चीज़ें आपको मिलती हैं, काबिलियत का मतलब कि आप अपने पैर पे खड़े हो, तो वो सही है। अभी मैं अगर इन केस मेरी शादी अगर बिना मेरे जॉब के, बिना मेरे सिलेक्शन के होती भी है, तो भी मैं किसी भी महँगे ज्वेलरी का यूज़ नहीं करूँगी, चाहे मुझे कितना भी मिल जाए। मैं इस चीज़ को सोच के रखी हूँ। उधर से मुझे चाहे कुछ भी मिले, भले ही वो मेरे पति की कमाई का हो, पर मैं वो स्वीकार नहीं कर पाऊँगी। वो मेरे लिए एक तमाचा होगा, मुझे ऐसा लगता है। क्योंकि भले ही वो चीज़ें अपने प्यार से करे, पर भई फिर तो ये सिंपल सा चीज़ हो जाएगा ना कि
इंसान पैसों और गहनों पे ही मरता है। उसको मतलब लड़कियों को केवल महँगी चीज़ें ही चाहिए होती है। तो ये चीज़ जब मैंने फ़ील किया, तो मुझे लगा कि मेरा आज का लिया हुआ फ़ैसला पूरी तरीके से गलत है और शादी बस घर वालों के कहने पे या अच्छा लड़का ढूँढ के लाने पे या सही लाइफ़ पार्टनर होने पे कर लेना चाहिए, ये सही नहीं है। अच्छी बात है कि लोग कर लेते हैं, लोगों को मिल जाता है, पर इंसान को उससे हट के कुछ ज़रूरी चीज़ें चाहिए होती है, जो उसका स्वाभिमान है, उसका लाइफ़ में उसके नज़रों में एक इमेज जो है, वो क्लियर वे में होना चाहिए। जैसा कि आपने सोच रखा भले अब बहुत छोटी-सी नौकरी करो, लेकिन आपने सोच रखा है कि मैं नौकरी करूँगी, भले छोड़ दो बाद में। लेकिन ये होता है ना मुझे करना है और वो आप नहीं कर पाते हो, तो आपकी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, अपने आप में ख़त्म होने लगती है और वही इंसान फिर घुट-घुट के, मरते-मरते जिएगा और जिसका कोई अस्तित्व, दायित्व नहीं रहेगा। काफ़ी सारी बातें हुई, तो फिर मैंने सोचा कि जो गलती है ना उसको मैं सुधारूँगी। इस साल नहीं हुआ, कोशिश करेंगे, जब तक नहीं होगा तब तक करेंगे। आज घर पर एक और लाइन कहा गया, सबकी शादी हो जाएगी, सब बूढ़े हो जाएँगे तब जाके रानी शादी करेगी। तो कई सारे वर्ड्स होते हैं जो आपको तकलीफ़ पहुँचाएँगे, आपको दुःख होगा, दर्द होगा, आपके अंदर से चीख-चीख के, चिल्ला-चिल्ला के अंदर से आवाज़ आएगा, रोने का मन करेगा और मैं थोड़ा-सा इमोशनली वीक पर्सन हूँ, तो मेरे आँसू निकल जाते हैं। अभी मेरा बिल्कुल इरादा नहीं था कैमरे के सामने रोने का और बाकी सारे लोगों के सामने तो मैं काफ़ी नॉर्मल थी और मैंने ये भी सोच लिया था कि इंस्टा डिलीट कर देती हूँ, यूट्यूब चैनल डिलीट कर देती हूँ, सारी चीज़ें ख़त्म कर देती हूँ, अब मुझसे कुछ नहीं होगा। फिर मैंने सोचा कि छोड़ देना कायरता है। जीत के पहले अगर कोई इंसान किसी भी हालत में किसी चीज़ को छोड़ता है, तो वो कायर है और आपके साथ वाले सब चीज़ कर रहे हैं, तो आप क्यों नहीं? ठीक है, आपको लेट मिलता है, लेकिन आपको चाहिए ये आपके अंदर होना चाहिए। तो फिर काफ़ी सारी चीज़ों का प्लानिंग है, वो आपको डे बाय डे मैं शायद बताऊँ या कुछ चीज़ें मैं ना बताऊँ। पर अभी फ़िलहाल मैंने इंग्लिश के मतलब उसके दूसरे दिन उसी दिन जब मुझे रात को ख़्याल आया, तो मैंने एक फ़ॉर्म भर रखा था। ऐसे यहाँ की एक वैकेंसी थी, तो ये था कि पेमेंट नहीं करती हूँ, मुझे एग्ज़ाम देने का मन नहीं था। वो मैंने एग्ज़ाम के पहले ही फ़ॉर्म भरा था आधा, फिर मन नहीं था तो मैं नहीं कर रही थी। फिर मुझे लगा कि पेमेंट कर देते हैं, क्योंकि रात को मूड चेंज हो गया और उसके बाद फिर अभी मैंने सुबह और कल रात से कुछ-कुछ चीज़ें स्टार्ट की, जैसे कि थोड़ी बहुत चीज़ें रिवाइज़ करना, क्वेश्चन देखना कि क्या गलत हुआ मेरा, क्या सही हो सकता था। अभी मैंने इंग्लिश एक लेक्चर फिनिश किया, 1 लेक्चर, 2 मान सकते हैं 2-3 और उसके बाद रीज़निंग और अभी बाकी कितना बज रहा है? 3 बज रहा है, तो अभी मतलब कहने का कि हार मानने से बेहतर है आप अपना तरीका बदलो, क्योंकि मंज़िल इंसान नहीं बदल सकता, मंज़िल में जाने का रास्ता बदला जाता है। तो बस यही चीज़ सोच के मैंने सोचा एक और ईमानदारी से कोशिश करके देखती हूँ। इसीलिए आज मैंने ऐसे मैं रूम में नहीं जा पाई, मेबी शायद मेरे अंदर हिम्मत आ जाए,
तो मैं चली जाऊँ, पर ऐसे दुकान तो देखना पड़ेगा। पर ऐसे अकेले रहने पर थोड़े नेगेटिव थॉट्स आते हैं। तो फिर ये हुआ कि ख़त्म करते हैं, से बदल कर कुछ नई शुरुआत करते हैं नई तरीके से। क्योंकि ज़िंदगी में आप हार गए ना, तो लोग आप पे हँसेंगे। और इसी थॉट को बदलने के लिए आपको हर वो कामयाब कोशिश करनी पड़ेगी जहाँ पर लोग हार मान जाते हैं। मन कर रहा था नहीं, पर मैंने सोचा कि बस नया तरीका से शुरू करना चाहिए। अभी ये वीडियो देखकर तो कई सारे थॉट्स आएँगे, कई लोग कुछ उल्टी-सीधी बातें भी कहेंगे, पर बोल सकते हो। अब फिर इंग्लिश थोड़ा-थोड़ा होने की कोशिश कर रही हूँ। मेक श्योर चीज़ें बदल जाए और शायद मैं बदल जाऊँ। क्योंकि मुझे जो इतनी-इतनी चीज़ों से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी ना, अब मैं चाहती हूँ कि इतनी बड़ी भी चीज़ें हों, तो मुझे प्रॉब्लम ना हो। मैं इग्नोर भी करूँगी, चीज़ों को सुधारूँगी भी, और मैं वो भी बनकर सामने आऊँगी जो मुझे बनना है। तो हार मानने से बेहतर है शुरुआत करते हैं। अभी इंग्लिश का मैं रिवीजन कर रही थी, अभी भी इसमें का कुछ रिवाइज करना है। मैथ और कई सारे जो सिलेबस के अकॉर्डिंग चीज़ें हैं वो करूँगी। तो ऐसा है, आप सभी आज मेरे इस भाव से जुड़ पाए होंगे और फील कर पाए होंगे कि मुझे जो तकलीफ़ होती है, कई बार आप लोगों को भी हुआ होगा, या जिनने एग्ज़ाम नहीं दिया है उनको ये पता नहीं होगा। तो ऐसे होता है, आप जब कुछ चीज़ करते हो ना, तो उसके पहले बहुत सारी चीज़ें होती है। बोलते-बोलते पिछले 18 मिनट 20 मिनट से बोलते आ रही हूँ। वीडियो लंबा होगा, कोई डाँटना नहीं। जब कोई चलना नहीं जानता तब हम उसे बहुत अच्छे से प्यार से सहारा देकर चलना सिखाते हैं। अगर वो गिर भी जाए तो हम बहुत प्यार से उसे उठा पाते हैं। लेकिन अगर कोई थोड़ा बहुत चलना जानता हो और अगर वो फिसल कर भी गिरे और थोड़ी भी चोट आए, तब उसका उठना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। चोट अंतरात्मा को झकझोर कर रख देती है। जब आपको जीवन के कुछ पहलुओं से मनोबल भले ही गिर जाता है, लेकिन अगर आपको जीवन में अपना सब कुछ पाना है तो निरंतर प्रयास करना पड़ेगा। मिलेंगे मेरे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए ख्याल रखिए। बाय बाय। अच्छे से पढ़ाई कीजिए।